नमस्कार, आप देख रहे हैं आयुर्वेदिक नुस्खों पर आधारित हमारा कार्यक्रम संस्कार हेल्थ मंत्र। आज की कड़ी में हम आपको बताएंगे गुड़ से होने वाले फायदों के बारे में। गुड़, जिसका हम सब हमेशा सेवन करते हैं, लेकिन उससे होने वाले लाभों के बारे में हम शायद नहीं जानते। आज हम बताएंगे कि कितना गुणकारी है ये गुड़। आचार्य बालकृष्ण जी बताते हैं कि गुड़ औषधीय गुणों से भरपूर है। हिचकियों में गुड़ का प्रयोग बहुत ही लाभकारी होता है। जिन लोगों को लगातार हिचकियां आ रही हों, उनके लिए गुड़ रामबाण है। गुड़ में थोड़ा पानी और उसमें थोड़ा सौंठ पाउडर मिलाकर पिला दिया जाए तो हिचकी में फौरन आराम मिलता है। इसके साथ ही सौंठ और गुड़ के पानी को छानकर 4-4 बूंद नाक में डालने से भी हिचकियों में काफी फायदा मिलता है। आचार्य जी के मुताबिक पुराना गुड़ भी औषधीय रूप में आयुर्वेद में बहुत लाभकारी माना गया है। जितना पुराना गुड़ होगा, औषधीय गुणों से उतना ही परिपूर्ण होगा। जिनको सांस संबंधी परेशानी है, वे गुड़ में थोड़ा सा शुद्ध सरसों का तेल मिलाकर उसका सेवन करें तो सांस के रोगियों को लाभ होता है। जिनको पाचन संबंधी परेशानी है या भूख कम लगती है, वे भूख को बढ़ाने के लिए दही में गुड़ व भुना हुआ जीरा मिलाकर ले। अगर दही नहीं है तो गुड़ और जीरे की गोली बनाकर ले सकते हैं। इससे भूख बढ़ेगी और पाचन संबंधी समस्या दूर होगी। खाने के बाद गुड़ का सेवन करने से भी भोजन का पाचन जल्दी होता है। इस प्रकार गुड़ हमारे स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में बहुत ही बड़ी भूमिका निभाता है। अगर आप गुड़ नहीं खाते हैं तो आज से ही इसका सेवन करना शुरू कर दीजिए। दर्शकों, आज की कड़ी में बस इतना ही। अपने स्वास्थ्य का रखिए ख्याल और शरीर को रखें रोग मुक्त। हेल्थ संबंधी ऐसे ही नुस्खे जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें। नमस्कार।